ये है अल्लाह की एक सुपर पावर मखलूक जिसके बारे में जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। छिपकली जैसी दिखने वाली इस मखलूक का नाम है सैलामेंडर, जो कई सालों तक बिना कुछ खाए भी जिंदा रह सकता है। सैलामेंडर अपनी पूरी जिंदगी पानी के अंदर बिताता है और इसकी उम्र 100 साल की होती है। अल्लाह ने इसको अपने बॉडी पार्ट्स चंद महीनों में दोबारा उगाने की सुपर पावर दी है। दरअसल जब कोई शिकारी जानवर अटैक करके इसके बॉडी पार्ट्स को खा जाता है तो वो दोबारा से रिजेनरेट होने लगते हैं, जिसकी वजह से इसके हाथ, पैर, टेल, स्पाइनल कॉर्ड, यहाँ तक के दिल भी उग जाता है। तो तुम अल्लाह की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे?